क्या मैं अकेला हूं जिसे ये नहीं पता था कि हमें हिचकी क्यों आती है? पता है, ये तो बड़ा मजेदार है। दरअसल हिचकी आपके डायफ्राम में होने वाली एक अजीब सी मरोड़ होती है। सोचो, आपका डायफ्राम ऐसे उछल रहा है, बोइंग। ये तब हो सकती है जब आप जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, बहुत ज्यादा उत्साहित हो जाते हैं, या फिर अचानक से मौसम बदल जाए तो भी। अरे यार, चिल मारो डायफ्राम। अब इन कर्कश आवाजों को कैसे रोका जाए? सांस रोकना तो पुराना नुस्खा है, या फिर धीरे धीरे पानी पियो, जैसे हर घूंट का मजा ले रहे हो। कुछ लोग तो कसम खाते हैं कि एक चम्मच चीनी या फिर जोर से डर जाने से भी ये ठीक हो जाती है। डर गए? तो अगली बार जब आप खिलौने की तरह आवाज निकालें तो ये उपाय याद रखना है, और हो सकता है, बस हो सकता है, आप फिर से अपने नॉर्मल बिना आवाज वाले रूप में वापस आ जाए। लाइक, सब्सक्राइब और अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करना जो अक्सर हिचकी से परेशान रहते हैं। अगली बार मिलते हैं।